एक्सक्यूज मी, आप टिकटॉक बनाते हो ना? हाँ जी। मैं लाइक करता हूँ। थैंक यू। वीडियोस को नहीं, आपको। तुमसे मुझसे शादी कर लो। क्या करोगी यार मुझसे शादी करके? ना मेरे पास घर है, ना गाड़ी है, ना पैसा है, ना जॉब है। मेरे को हस्बैंड चाहिए, एटीएम कार्ड नहीं। सुन, एक बात बोलूं? अगर तू मेरा नसीब है ना, अगर तू मेरा नसीब है तो बहुत। कौन है रे? हम लोग सीआईडी वाले हैं, दरवाजा खोलो। काहे ला खोले? तुमसे कुछ बात करना है। तुम लोग कितना है? हम लोग 3 आदमी हैं। तो साला आपस से बात करो, मेरे पास टाइम नहीं है। मुझसे दूर कहीं ना जा, बस यही कहीं रह जा। मैं तेरी दीवानी रे, अफसोस तुझे है क्या। भगवान के नाम पे कुछ दे दे, तेरा कल्याण होगा। कुछ नहीं है बाबा, माफ करो। कुछ नहीं है तो अपना मोबाइल नंबर ही दे दो, बाबा दुआ भी करेगा और मैसेज भी।